الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون إن في ذلك لآية للمؤمنين اتلوا ما وحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبتلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين يوم يخشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم ويقول ذوقوا ما كنتم تعملون يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا على ربهم يتوكلون وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم
ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين صدق الله العلي العظيم. जी, सूरह अनकबूत गुफ्तगू पहुंची थी 42 नंबर की आयत तक, यानी 20वां पारा तमाम हुआ था और 21वां पारा शुरू हो रहा है. इरशाद होता है कि आप जिस किताब की आपकी तरफ वही की गई है इसे पढ़कर सुनाइए. जाहिर से बात है कि कुरान किस लिए आया है? कुरान सुनाने के लिए आया है, बताने के लिए आया है. लिहाजा खुद अल्लाह अपने रसूल को हुक्म दे रहा है कि आप जिस किताब की आपकी तरफ वही की गई है इसे पढ़कर सुनाएं और नमाज कायम करें. नमाज क्यों कायम करें? इसका फायदा बताया है कि नमाज हर बुराई और हर बदकारी से रोकने वाली है और अल्लाह का जिक्र बहुत बड़ी शय है और अल्लाह तुम्हारे कारोबार से खूब बाखबर है. कारोबार का मतलब यार रोजगार नहीं है. कारोबार का मतलब तुम क्या कर रहे हो. ये खूब अल्लाह जानता है कि तुम क्या कर रहे हो. कारोबार यानी तुम जो कर रहे हो, अल्लाह खूब जानता है कि तुम क्या कर रहे हो. अब यहां के ऊपर ये जो इरशाद हुआ कि नमाज हर बुराई और बदकारी से रोकने वाली है, तो इसमें एक फुटनोट है. नमाज में दो किस्म की खूबियां पाई जाती हैं. नमाज में दो तरह की अच्छाइयां, दो तरह की खूबियां पाई जाती हैं. ये बुराइयों से रोकने वाली भी है और जिक्र खुदा भी है. दो काम एक साथ हो जाते हैं कि बुराई से रोकती भी है और जिक्र खुदा भी होता है. और जिक्र खुदा बहरहाल एक बड़ी शय है. ये जो अल्लाह की याद है, अल्लाह का जिक्र है, ये बहुत बड़ी शय है. मकसद ये है कि इंसान में बुराई भी ना हो बल्कि बुराई का इम्कान भी ना हो, तो उसे नमाज कायम करना चाहिए कि नमाज जिक्र खुदा है और नमाज से बालातर कोई शय नहीं है. और अहले किताब से मुनाजरा ना करो. ये जो यहूदी ईसाई वगैरह हैं, इनसे मुनाजरा ना करो मगर उस अंदाज से जो बेहतरीन अंदाज है. मुनाजरा तो आप लोग जानते ही हैं. मुनाजरा कहते हैं आमने सामने मुकाबले को. हाँ, उसको कहते हैं मुनाजरा. तो उसमें कभी कभी होता क्या, अक्सर मुनाजरे में लड़ाइयां होने लगती हैं क्योंकि एक पार्टी इधर बैठी, एक पार्टी इधर बैठी है और उसमें लोग गालम गलौज पर आ जाते हैं और तोहमतें लगाने लगते हैं, इल्जामात लगाने लगते हैं, बाद में मारपीट पर नौबत आ जाती है. बहुत से ऐसे मुनाजरे हुए हैं और बहुत से मुनाजरे ऐसे भी हुए हैं कि उन मुनाजरों के जरिए से लोगों को सीधा रास्ता भी मिल गया है. तो अल्लाह यहां के ऊपर भी अपने हबीब को हुक्म दे रहा है कि अहले किताब से मुनाजरा ना करो मगर उस अंदाज से जो बेहतरीन अंदाज है, ताकि लोग उठ ना खड़े हों या भाग ना जाएं बल्कि तुम्हारे करीब आए
कुरान मजीद में जिदाल अहसन, कुरान मजीद जिदाल अहसन का अलम बर्दा। जिदाल अहसन का मतलब होता है अच्छे अंदाज से मुजादिला, मुनाजरा, बहस करना। बहस करने को इस्लाम ने मना किया है, जहां जहां के ऊपर भी बहस करने का हुक्म है कि अगर बहस करो तो अच्छे तरीके से करो, जिहालत वाली बहस ना करो। अगर तुम्हारे पास कोई इल्म है, ढंग से, इत्मीनान से, दलीलों से बहस करना चाहते हो, बिस्मिल्लाह। या सामने वाला कम से कम इस लायक हो कि तुम्हारी गुफ्तगू सुने, समझे, पूछे, लेकिन खाली अगर वो जिद के ऊपर अड़ा हो तो बहस करने से कोई फायदा ही नहीं। तो कुरान मजीद जिदाल एहसान यानी बहुत अच्छे अंदाज में गुफ्तगू करने का अलंबरदार है, और उसने इस राह में मुख्तलिफ तरीके बताए हैं कि देखो कैसे तुम बहस करो, कैसे गुफ्तगू करो, कैसे मुनाजरा करो, जिनसे कोई साहिब अक्ल और इंसाफ इन्हराफ नहीं कर सकता। अब यहां के ऊपर मिसाल के तौर पर दो तीन पैगंबर के दौर के मोजिजे और दो तीन गुफ्तगू दी हुई है कि जिसमें पैगंबर के बहस के नतीजे में, मुनाजरों के नतीजे में किस तरीके से कुफार इस्लाम की तरफ रागिब हो गए। या खुद आप ये मुबाहला ही देख लीजिए कि मुबाहले में कितनी प्यारी गुफ्तगू रसूलुल्लाह ने की, और कि जिसके नतीजे में उनके पास कोई चारा ही नहीं रहा। नतीजा यह कि उन्होंने हाथ उठा दिया कि नहीं, हम जो है मुनाजरा नहीं करेंगे और आपसे मुबाहला नहीं करेंगे। तो अहले किताब से मुनाजरा ना करो, मगर उस अंदाज से जो बेहतरीन अंदाज है, अलावा उनके जो इनमें से जालिम है, और यह कहो कि हम इस पर ईमान लाए हैं जो हमारी और तुम्हारी दोनों की तरफ से नाजिल हुआ है, और हमारा और तुम्हारा खुदा एक ही है, और हम सब उसी के इताअत गुजार हैं, और उसी इसी तरह हमने आपकी तरफ किताब नाजिल की। तो जिन लोगों को हमने किताब दी है वो इस किताब पर ईमान रखते हैं, और इनमें से बाज लोग ईमान रखते हैं और हमारी आयतों का इनकार काफिरों के अलावा कोई नहीं करता। और ए पैगंबर, आप इस कुरान से पहले ना कोई किताब पढ़ते थे और ना अपने हाथ से कुछ लिखते थे, वरना ये अहले बातिल शुबहे में पड़ जाते। बहुत गौर कीजिएगा, ये जो रसूलुल्लाह के ऊपर उम्मी का लकब वो इल्जाम लगा था कि वो पढ़ना लिखना जानते ही नहीं, इसी आयत को लोग दलील बनाते हैं, इस आयत को लोग दलील बनाते हैं कि देखो कुरान में लिखा हुआ है कि ना पढ़ते थे ना लिखते थे, लिहाजा वो ना पढ़ना जानते थे ना लिखना जानते थे। लेकिन क्यों नहीं पढ़ते थे, क्यों नहीं लिखते थे? अल्लाह वजह बयान कर रहा है कि अगर आप पढ़ते और लिखते होते तो ये अहले बातिल शुबहे में पड़ जाते कि इन्होंने किसी से पढ़ लिया होगा, किसी सीख लिया होगा और आके हमको पढ़ाने लगे, हमको बताने लगे। लिहाजा ये अल्लाह की तरफ से खुद अपने हबीब को एक हुक्म था कि आप यकीनन इस कुरान को हमने नाजिल किया है, दुनिया के सारे उलूम आपको हमने अता किए हैं, लेकिन पैगंबर खत्ती मर्तबत ने जिंदगी में, जैसा कि रवायतों में है कि खुद आम हालात में ना लिखा ना पढ़ा। अब जो सामने वाला देखता था कि इन्होंने किसी से ना इल्म लिया, ना किसी के सामने बैठे, ना कहीं पढ़ते देखा, ना कहीं लिखते देखा, लेकिन फिर भी इतनी अच्छी अच्छी बातें कैसे कर रहे हैं, तो वो यकीन कर लेता था कि नहीं, ये वाकई कोई इनके ऊपर कोई वही आती है या कुछ जिब्राइल नाजिल होते हैं और इनका राबिता अल्लाह से, और इसी वजह से रोका गया था कि ताकि अहले बातिल शुबहे में ना पड़ जाए। दर हकीकत ये कुरान चंद खुली हुई आयतों का नाम है जो इनके सीने में महफूज हैं, जिन्हें इल्म दिया गया है, और हमारी आयतों का इनकार जालिमों के अलावा कोई नहीं करता। अब यहां पर भी देखिए मासूमीन अलैहिस्सलाम के इल्म की तरफ अल्लाह ने इशारा किया है कि ये पूरी किताब क्या है, ये किताब तो उनके वो इल्म है जो उनके सीनों में हमने महफूज किया है, ये किताब वो है। साहिबान इल्म के साहिबान इल्म कौन है? हमारे इमाम आइम्मा अलैहिस्सलाम। और ये लोग कहते हैं कि आखिर इन पर परवरदिगार की तरफ से आयतें क्यों नहीं नाजिल होती हैं, तो आप कह दीजिए कि आयात सब अल्लाह के पास हैं और मैं तो सिर्फ वाज़ह तौर पर अज़ाबे इलाही से डरने वाला हूं। वो लोग कहते हैं अगर इनके पास आता है तो हमारे ऊपर क्यों नहीं आता, तो तुम अपने को बनाओ भी तो पहले वैसा कि तुम्हारे ऊपर आए। और ये लोग कहते हैं क्या इनके लिए ये काफी नहीं है कि हमने आप पर किताब नाजिल की है जिसकी इनके सामने तिलावत की जाती है, और यकीनन
इसमें रहमत और ईमानदार कौम के लिए याद दहानी का सामान मौजूद है। आप कह दीजिए कि हमारे और तुम्हारे दरमियान गवाही के लिए खुदा काफी है जो आसमान और जमीन की हर चीज से बाखबर है, और जो लोग बातिल पर ईमान रखते हैं और अल्लाह का इनकार करते हैं वो यकीनन घाटा उठाने वालों में से हैं, और ये लोग अजाब की जल्दी कर रहे हैं। बहुत सी कौमें होती थी इससे पहले, कौम लूत में भी गुजरा है कि जब जनाब लूत ने डराया कि अजाब आ जाए, ले आओ अजाब देख लेंगे, होता नहीं, आज भी आपको मिल जाएंगे, अब जब आएगा देखा जाएगा। ये तो इनकी बातें, ये उनकी बातें, ये बहुत सुनते रहे हैं, ये सब आज भी आपको इस किस्म के लोग मिल जाएंगे आपको। तो ऐसे ही उस जमाने में भी कि जब उनको डराया जाता था कि देखो अजाब आ जाएगा, ये क्या कर रहे हो तुम लोग, तो अजब ले आओ अजाब, तो ये लोग अजाब की जल्दी कर रहे हैं। हालांकि अगर उसका वक्त मुअय्यन ना होता तो अब तक अजाब आ चुका होता। हर चीज अपने वक्त से होती है, अपने टाइम से होती है। अल्लाह का पूरा एक निजाम है, अल्लाह का एक सिस्टम है। जब यह चीज ऐसे होगी तो फिर यह ऐसे होगी, अगर यह ऐसे होगा तो यह ऐसे होगा। यह पूरा एक सिस्टम है अल्लाह का, एक निजाम है पूरा इस कायनात का। तो ये लोग अजाब की जल्दी कर रहे हैं, हालांकि अगर उसका वक्त मुअय्यन ना होता तो अब तक अजाब आ चुका होता, और वो अचानक ही आएगा जब इन्हें शऊर भी नहीं होगा। शऊर का मतलब इनको समझ भी नहीं आएगी, तमीज भी नहीं होगी, ये क्या हो गया। ये अजाब की जल्दी कर रहे हैं हालांकि जहन्नम यकीनन काफिरों को अपने घेरे में लेने वाला है। तुम अजाब की जल्दी करो ना करो, मरने के बाद तुम्हारे ऊपर अजाब होने वाला है। जहन्नम तो तुम्हारी तलाश में बैठा है, क्या यह कम बड़ा अजाब है। जिस दिन अजाब इन्हें ऊपर से और नीचे से ढांक लेगा और कहेगा कि अब अपने आमाल का मजा चखो, मेरे ईमानदार बंदो, मेरी जमीन बहुत वसी है, बहुत फैली हुई है, लिहाजा मेरी ही इबादत करो। क्या करें, यहां रहते हैं, नहीं करेंगे ऐसा तो फिर वो फलाना है हमारे पड़ोस में, हमारे शहर में। अरे कोई जरूरी कि यही रहो, अगर तुम यहां रह के अपना दीन ईमान नहीं बचा पा रहे हो तो छोड़ दो इसको, हुक्म है, शरई हुक्म है, कुरान भी कह रहा है कि अल्लाह की जमीन तो बहुत बड़ी है, देखो अपने दीन और ईमान के लिए को खतरे में ना डालना। दीन ईमान तुम्हारा यहां खतरे में दिख रहा है, तुमको नमाज पढ़ने से रोक रहे हैं, रोजा रखने से रोक रहे हैं, तुम्हारे इबादत और अमाल में रोड़े अटका रहे हैं, छोड़ दो, दूसरी जगह हिजरत कर जाओ, अल्लाह की जमीन बहुत बड़ी है। मेरे ईमानदार बंदो, मेरी जमीन बहुत वसी है, लिहाजा मेरी ही इबादत करो। हर नफ्स मौत का मजा चखने वाला है, कुल्लो नफ्सिन जायकतुल मौत, हर नफ्स मौत का मजा चखने वाला है, इसके बाद तुम सब हमारी बारगाह में पलटा कर लाए जाओगे, तुम सबकी वापसी होगी हमारी तरफ। और जो लोग ईमान लाए हैं और उन्होंने नेक आमाल किए हैं उन्हें हम जन्नत के झरोकों में जगह देंगे जिनके नीचे नहरें जारी होंगी और वो हमेशा उन्हीं में रहेंगे। कि ये उन अमल करने वालों का बेहतरीन अज्र है जिन लोगों ने सब्र किया और अपने परवरदिगार पर भरोसा करते रहे। और जमीन पर चलने वाले बहुत से ऐसे भी हैं जो अपनी रोजी का बोझ नहीं उठा सकते। इस आयत में तवज्जो कीजिएगा, हम लोग रोजी के लिए कितना तगोदो करते हैं, कितना हाथ पैर मारते हैं कि बस ये भी ले लें, वो भी ले लें, ये छीन लें, वो छीन लें, ये मिल जाए, वो मिल जाए। अल्लाह देखिए मिसाल देकर दे रहा है, यहां पर बड़ी प्यारी मिसाल दी अल्लाह ने। जमीन पर चलने वाले बहुत से ऐसे भी हैं जो अपनी रोजी का बोझ नहीं उठा सकते, लेकिन खुदा उन्हें भी रोजी देता है। जो अपनी रोजी का बोझ नहीं उठा सकते हैं, जो कमा ही नहीं सकते, लेकिन अल्लाह उन्हें भी रोजी देता है, और अल्लाह सबको रोजी देता है और सबकी सुनने वाला और सबके हालात का जानने वाला है।
यहां के ऊपर इस फुटनोट का पढ़ना जरूरी है। यहां पर कहते हैं सदक अल्लाहुल अलीयुल अजीम, यानी अल्लाह ने बिल्कुल सच कहा है। इस रूए जमीन पर न जाने कितनी मखलूकात ऐसी पाई जाती हैं जो अपना रिस्क फराहम करने के काबिल ही नहीं है और अपना बोझ भी खुद नहीं उठा सकती। दूसरों का क्या जिक्र, खुद इंसान ही जब तक शिकमे मादर में या आगोश मादर में रहता है रिस्क का बार कौन उठाता है। जब पेट में होता है इंसान या गोद में होता है तो इसका बोझ कौन उठाता है, ये खुद तो नहीं उठा सकता ना, तो इसका बोझ कौन उठाता है और ना इसका कोई। लेकिन इसके बावजूद परवरदिगार आलम इसे रिस्क अता करता है और किसी न किसी सूरत से इस तक पहुंचा देता है। ऐसी सूरत में इतने वाज़ह तजुर्बे के बाद इंसान दुश्मनों से मरूब हो जाए कि वो माशी नाकाबंदी कर देगा, वो खरीदेगा नहीं, वो हमसे मोल तोल नहीं करेगा, ये नहीं करेगा, वो नहीं करेगा, या तबलीग दीन तर्क कर दे इस रिस्क के लिए कि अगर तबलीग करेंगे तो फलां भाई नाराज हो जाएंगे, फिर हमको मिलना बंद हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा, फिर वो हो जाएगा। तबलीग दीन तर्क कर दे कि माशियत कहीं खतरे में ना पड़ जाए, कहीं हमारा रिस्क खतरे में ना पड़ जाए, या अहकाम इलाहिया बयान न करे कि अगर कहीं ये मसला बयान किया फला भाई नाराज हो जाएंगे, ये मसला बयान किया फला भाई को बुरा लग जाएगा, या बानियाने मजलिस दोबारा ना बुलाएंगे। अच्छी मजलिस पढ़ो तो ऐसी मजलिस पढ़ो ताकि सब खुश रहें, कोई नाराज ना होने पाए कि ये बात पढ़ी देखो वो साहब उनको लग गई, ये बात पढ़ी उनको लग गई, ये बात पढ़ी उनको लग गई। इसलिए अगर लग गई दोबारा बुलाएंगे नहीं, और हमको तो ऐसा रखोगे ताकि हमेशा हम आते रहें। तो ये ईमान की ऐसी कमजोरी है जो इंसान को जानवरों से बदतर बना देती है कि जानवर सुबह सवेरे सहरा की तरफ इस एतमाद के साथ निकल जाता है कि जिसने पैदा किया है वही रोजी देगा, और इंसान राज़िक हकीकी को छोड़कर बंदों की खुशामत में लग जाता है और उन्हीं को राज़िकुल इबाद तसव्वुर कर लेता है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और अगर आप पूछें ये कि आसमान और जमीन किसने पैदा की, आफ्ताब व महसाब को किसने मुसख़र किया, तो फौरन कहेंगे कि अल्लाह। तो फिर जब ये सब कुछ अल्लाह का बनाया हुआ है और उसका चल रहा है तो फिर तुम किधर बहके चले जा रहे हो। अल्लाह ही जिसके रिस्क में चाहता है वसअत पैदा कर देता है, जिसके रिस्क को चाहता है तंग कर देता है। वो हर शय को खूब, वो हर शय का खूब जानने वाला है। और अगर आप इनसे पूछेंगे किसने आसमान से पानी बरसाया और फिर जमीन को मुर्दा होने के बाद जिंदा किया, तो ये कहेंगे कि अल्लाह ही है। तो फिर कह दीजिए कि सारी हमद अल्लाह के लिए है। और इनकी अक्सरियत अक्ल इस्तेमाल नहीं करती, और यह जिंदगानी है दुनिया एक खेल तमाशे के अलावा कुछ नहीं है, यह सिर्फ एक खेल तमाशा है। और आखिरत का घर हमेशा की जिंदगी का मरकज है। अगर ये लोग कुछ जानते और समझते हैं तो फिर जब ये लोग कश्ती में सवार होते हैं तो ईमान और अकीदे के पूरे इखलास के साथ खुदा को पुकारते हैं, और फिर जब वो नजात देकर खुशकी तक पहुंचा देता है तो फौरन शिर्क इख्तियार कर लेते हैं। ये अब वक्त नहीं वरना इसकी मैं तफसील बयान करता। कभी कभी आजकल कश्ती वश्ती तो नहीं, लेकिन जब हवाई जहाज उड़ता है और जरा से हम मौसम खराब हो जाए ऊपर और बेल्ट बांधने के लिए कहा जाए और ऐसे ऐसे होने लगे, तो जितने हैं चाहे अल्लाह को मानने वाले हो या ना मानने वाले हो सब अल्लाह को पुकारते हैं और सब तौबा और इस्तिगफार करने लगते हैं। लेकिन वही अल्लाह जब हवाई जहाज को सही दौर पर उतार देता है फिर उसी की मुखालिफत करने लगते हैं। यह कह रहा है अल्लाह, ताकि जो कुछ हमने अता किया है उसका इनकार कर दें और दुनिया में मजे उड़ाएं तो अनकरीब इन्हें इसका अंजाम मालूम हो जाएगा। क्या इन लोगों ने नहीं देखा कि हमने इनके वास्ते एक महफूज हरम बना दिया है जिसके चारों तरफ लोग उचक लिए जाते हैं, तो क्या ये बातिल पर ईमान रखते हैं और अल्लाह की नेमत का इनकार कर देते हैं। और उससे बड़ा जालिम कौन है जो अल्लाह की तरफ झूठी बातों की निस्बत दे।
या हक के आ जाने के बाद भी उसका इनकार कर दे तो क्या जहन्नम में कुफार का ठिकाना नहीं है? और जिन लोगों ने हमारे हक में जिहाद किया है हम उन्हें अपने रास्तों की हिदायत करेंगे और यकीनन अल्लाह हुस्न अमल करने वालों के साथ है, यानी अच्छे अमल करने वालों के साथ है। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलावात। आलमीन, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वअन्ना मस्जिदा लिल्लाह फला तदऊ। परवरदिगार आलम का इरशाद है, ये मस्जिद अल्लाह का घर है जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा ज़िक्र इलाही किया करो। दो दर्स आपके खिदमत में दरमियान में रजब के सिलसिले में अर्ज़ किए, सिलसिले बयान नमाज के सिलसिले में चल रहा था और नमाज जमात तक पहुंचा था। उसके बाद जमात के बाद देखें कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो तर्क जमात से मुतालिक हैं और कुछ चीज़ें हैं जो मस्जिद के मुतालिक हैं। अल्लाह ने ज़मीन पर मस्जिद को अपना घर करार दिया है। इमाम फरमाते हैं, पांचवें इमाम की हदीस है, देखिए हदीस के अल्फाज कहीं कहीं बहुत सख्त हैं, मकसद ये है इसे इस्तेमबाद करना और फतवा हासिल करना, ये हमारे और आपके बस की बात नहीं है, ये आलम ही का काम है। लेकिन ये रवायतें इसलिए बयान की जाती हैं और सुनी जाती हैं कि ताकि हम इस तरफ मुतवज्जे हो सकें। पांचवें इमाम फरमाते हैं कि पड़ोस की मस्जिद में, जो मस्जिद के पड़ोस में रहते हैं उनके लिए हो कि मस्जिद में नमाज न पढ़ने जाएं, अगर पड़ोस में रहते हैं यानी 40 घर के आसपास जो कहलाता है मस्जिद के चारों तरफ, ये मस्जिद का पड़ोस कहलाता है, न पढ़े उसकी नमाज नमाजी में। मकसद क्या है? मकसद ये है कि तुम हतमन कोशिश ये करो कि मस्जिद पहुंचो। आप देखें शहर में 10 जगह जमात की नमाज हो रही है, कहीं भी आप नमाज जमात को पढ़ेंगे जमात का सवाब मिलेगा, लेकिन यहां जो है वो मस्जिद का सवाब भी मिलेगा। यानी मस्जिद में अगर फुरादा भी नमाज पढ़ता है तो एक रकात नमाज 25 रकात नमाजों के बराबर होती है, और जमात के साथ पढ़ेगा तो जो जमात का सवाब है वो मिलने वाला है। यानी एक आदमी भी है तो 150 रकात का है, और 10 आदमी है तो 76,800 रकात का सवाब है, और अगर 11 जमात में हो गए तो अब कोई हिसाब करने वाला नहीं है कि इस नमाज का कितना अजर सवाब है। तुम लोग मस्जिद में जरूर हाजिर होया करो, तुम लोग मस्जिद में जरूर हाजिर होया करो। एक दिन पैगंबर इस्लाम नमाज फज पढ़ने के बाद अस्हाब की तरफ मुतवज्जे हुए और इनमें से चंद लोगों का नाम लेके पूछा, फला फला फला, तो पता चला कि नहीं आए। क्या ये शहर में थे? हां थे। तो कहा देखो दो नमाजें, नमाज ईशा शायद उस जमाने में रही हो, इस जमाने में तो बिल्कुल आसानी हो गई इसलिए 12 बजे से पहले सोने का रवाज ही नहीं। उस जमाने में लोग 4 बजे उठते थे, फज्र पढ़ते थे और उसके बाद काम धाम करते, जैसे ही मगरिब हुई तो फिर तो 8 बजने में बहुत देरी हो जाती थी, खा पी के लोग सो जाते थे। तो दो नमाजें मुनाफिक को बहुत ज्यादा गिरा गुजरती है। आपने फरमाया बात यह है कि इन्हें अगर इन नमाजों का सवाब मालूम हो जाता तो ये घुटनियों के बल चल के आते, इसकी अजमत समझ में आ जाती कि नमाज सुबह क्या है, नमाज ईशा क्या है। तो अगर घुटनियों के बल भी चल के आना पड़ता तो ये चल के आते। नमाज को जमात से ना अदा करने वाले की शिकायत अगर इमामुल मुस्लिमीन से की जाए
यानी अगर इस्लामी हुकूमत हो, इमाम जहूर फरमाए और उन तक ये शिकायत पहुंचे कि फला आदमी जो है नमाज जमात नहीं पढ़ता है, तो ऐसे शख्स को पहली फुर्सत में बुला के डराया धमकाया जाएगा और नमाज जमात में शामिल होने के लिए कहा जाएगा, और तब भी वो जमात में ना आए तो अब उसके घर को जलाने के अहकाम जारी हो जाएंगे। ये चूंकि इस्लामी हुकूमत नहीं है, इमाम पर्दे गैब में है, तो हम कुछ चीजों को बहुत हल्के में ले लेते हैं। इसीलिए इतना ज्यादा इसका सवाब रखा। फिर आप देखें, जो शख्स मस्जिद के हमसाए में रहता हो और नमाज घर में अदा करे, इसकी नमाज कबूल नहीं। एक जगह क्या कहा? नमाज नमाज नहीं। एक जगह क्या कहा? नमाज कबूल नहीं। मस्जिद में जाया करो, मस्जिद में जाया करो, क्योंकि यह खुदा का घर है। जो मस्जिद में तहारत के साथ आएगा, खुदा उसके उससे गंदगियों को दूर रखेगा, गुनाहों से पाक रखेगा और अपने जव्वारों में नाम लिखेगा। जैसे आप करबला ज्यारत करने जाते हैं, नजब ज्यारत करने, ये कौन है? जायर इमाम हुसैन। ये कौन है? जायर मोहन। लेकिन घर से तहारत का मतलब क्या? यहां से पाको साफ होकर बावजू होकर निकले, इसका किसमें शुमार होगा? अल्लाह के जव्वारों में होगा। मौला फरमाते हैं, मस्जिद में बैठना मेरे लिए, मौलाए मुत्तकियान, मस्जिद में बैठना मेरे लिए जन्नत में बैठने से बेहतर। वजह बता रहे हैं मौला, मस्जिद में बैठना मेरे लिए जन्नत में बैठने से बेहतर है, इसलिए कि मस्जिद में बैठना मेरे रब की खुशी है और जन्नत में बैठना मेरे नफ्स की खुशी है। मौला ने ही वजह बताई। फिर फरमाते हैं पैगंबर, जब एक शख्स घर से मस्जिद और फिर मस्जिद से घर की तरफ जाता है, तो खुदा की जानिब से इसके हर कदम पर इसके नामे आमाल में 10 नेकियां लिखी जाती। एक एक कदम, घर से आप चले यहां पहुंचे, कितनी देर में पहुंचे, कितने कदम आपने इस्तेमाल किए, हर कदम पर 10 नेकियां लिखे जाते हैं और 10 गुनाह मिटा दिए जाते हैं और 10 दरजात इसके बुलंद किए जाते हैं। पैगंबर फरमाते हैं, खुदा ने फरमाया, जमीन पर मेरा घर मस्जिद है, जो अहले आसमान को इस तरीके से चमकता है जैसे जमीन वालों को सितारे आसमान पे नजर आते हैं। यह मस्जिद वैसे ही आसमान पे चमकती है। बशारत है उस शख्स के लिए जो घर में वजू करे और मस्जिद में मेरी ज्यारत करे, मैं करम अपना करम उस पे नाजिल करूंगा। आगाह हो, जो तारीकी में मस्जिद जाते हैं, अंधेरे में, सुबह के वक्त अंधेरा होता है, इशा के वक्त अंधेरा होता है, कयामत के दिन उनके साथ नूर चमकेगा। आखिरी इस सिलसिले की हदीस, मौलाए मुत्तकियान फरमाते हैं, हजरत अली अलैहिस्सलाम तक यह खबर पहुंची कि कुछ लोग नमाज जमात में शिरकत नहीं करते, शिरकत नहीं करते। इस पर आपने मस्जिद में खुतबा दिया, मौलाए मुत्तकियान ने खुतबा दिया और फरमाया, पहली हदीस में क्या थी? जमात में। दूसरी हदीस में भी जमात में, लेकिन यह रवायत खुद बजाते खुद मौलाए मुत्तकियान से कि कुछ लोग नमाज जमात में शिरकत नहीं करते, इस पर आपने मस्जिद में खुतबा दिया और फरमाया, जो लोग नमाज जमात में नहीं आते हैं वो हमारे साथ खाने पीने में शरीक न हो। नमाज जमात की अजमत देखें, आप जाके हिंदुस्तान की बस्तियों में देखें तो ऐसी ऐसी बस्तियां आज भी मिल जाएंगी जहां पे नमाज जमात के लिए अइम्मा नहीं है। हमारे यहां जितनी लगभग सोसाइटी है सब में आप देखें नमाज जमात का एहतमाम, वो तो शायद बच जाएं, लेकिन हम आप क्या करेंगे,
क्या उज्र पेश करेंगे। तो मौला ने मस्जिद में खुतबा दिया और फिर फरमाया कि वो हमारे साथ खाने पीने में शरीक ना हो, बिल्कुल बायकॉट, हमारी मुशावरती मजलिस से दूर रहें और हमारे साथ कोई रिश्ता कायम न करें कि हम तो मौला के साथ हैं, हम तो मौला के मानने वाले, हम तो ये हैं। यानी जबानी दावा काफी नहीं है, आप चाहे जो बाहर बैठे करते रहें, मजहब कुछ कहता है आप कुछ करते रहें, यही नमाज आप पढ़ते हैं, दो सूरे हैं, अगर तीन पढ़ लें तो क्या है, कुरान की तिलावत ही तो है, लेकिन क्या होगा। हाँ, इसलिए कि अल्लाह ने जितना कहा है उतना ही करना है, न उससे कम न उससे ज्यादा, यह है इताअत। आपने मजीद फरमाया मौला ने, खाने पीने में नहीं शरीक होंगे, मुशावती मजालिस में नहीं शरीक होंगे, हमारे साथ कोई रिश्ता नहीं रखेंगे, इन पर ये पाबंदियां उस वक्त तक हैं जब तक वो नमाज जमात में शमूलियत को अपना मामूर नहीं बनाते हैं। आपने कहा मैं अनकरीब एक ऐसी आग रोशन करने वाला हूं जिसमें वो अपने घर समेत जल जाएंगे। मौला के इस खुतबे के बाद अवामुन्नास ने, जो हकीकी मौला के चाहने वाले थे, अवामुन्नास ने ऐसे लोगों का बाइकाट कर दिया कि जब मौला का कोई रिश्ता नहीं तो मेरा तुझसे क्या रिश्ता, बाइकाट किया, जिसके बाद वो नमाज को वो जो है जमात में शामिल होते रहे। ये मुतमस्सिक एक किताब है, जिल्द नंबर 7 सफा नंबर 161 पे यह हदीस है। इससे ऊपर की जो हदीस है बयान किया, इसमें हमारी जो अजीम एक किताब मन ला यहज़ुरु फ़क़ीह, उसकी हदीस नंबर 1091 1092 1097 में ये हदीसें आप देख सकते हैं। दुआ करते हैं परवरदिगार हम सबको अहले बैत की सीरत पे चलने की तौफीक इनायत फरमा, मज़ारात मुक़द्दसा की हिफाजत फरमा, उलमाए इल्लाम के सायों को हमारे सरों पे बाकी फरमा, इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सब को उनके ऐवान व अंसार में शुमार फरमा। वतकब्बल मिन्ना। अगर खुद आप हजरात का कोई मसला हो तो बिस्मिल्लाह। हाँ सही, अच्छा सवाल है। देखिए खुद नमाज के लिए हुक्म ये है, चाहे फुरादा पढ़ रहा हो या जमात से पढ़ रहा हो, कि कोई ऐसा काम न करे कि जिससे नमाज की सूरत बाकी न रहे और सामने वाला देख के ये कहे कि ये नमाज पढ़ रहा है या कुछ और कर रहा है। अगर ऐसी सूरत हुई तो फिर नमाज नमाज नहीं है, नमाज बातिल है। इस वजह से चाहे वो खुजलाना हो या बटन बंद करना हो या इधर उधर देखना हो या मोबाइल स्विच ऑफ करना या उसको साइलेंट करना हो, इन नहीं, उसमें अगर आपका जहन मुतवज्जे हुआ है तो नमाज बातिल नहीं होगी। हाँ ये और बात है कि आपका डिस्टर्ब हुआ आपको, इसी वजह से बहुत सी चीज़ें हैं कि जो नमाजी को एक नमाजी दूसरी नमाजी से डिस्टर्ब होता है, इसी वजह से मकरूह करार दिया गया है कि हर वो काम और हर वो चीज़ की जिसकी वजह से दूसरे नमाजी को असीयत हो, मसलन प्याज या लहसुन खा के, मना है कि आप प्याज या लहसुन खा के ना हो, क्यों, हो सकता है कि तुम्हारे मुंह से बू आए और शायद ये तुम्हारे पड़ोस में बैठा हुआ है बगल में। मैंने यहाँ के ऊपर एक मसला बयान भी किया था कि प्याज और लहसुन तो एक मिसाल है, बहुत से लोगों को मावा अच्छा नहीं लगता, तंबाकू अच्छी नहीं लगती, आप मावा भर के आए हो मुंह में और भक भक मुंह से आ रही है और हमको अच्छा नहीं लगता है, तो आप पहले आओ तो बाकायदा मुंह साफ कर लो, मुंह साफ करके पाक करके फिर आओ ताकि तुम्हारे बगल में जो बैठे उसको तुम्हारी वजह से कोई अजियत ना हो, उसको तकलीफ ना हो। तो यकीनन ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए कि जिससे नमाज की सूरत बाकी ना रहे। ये सब हमारे यहाँ कुछ नहीं है, ये सब बाकी दूसरे मुसलमानों के और दूसरे फिरकों के मसले हैं, ऐसे हाथ फेरा वैसे हाथ फेरा, उंगली, हाँ उंगली ऐसे ऐसे की, हमारे यहाँ ना उंगली है और ना हाथ फेरना है। आप नमाज तमाम हुई,
تین مرتبہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر نماز پوری ہو گئی. بس یہ ہے ہمارے ہاں, نہ تو داہنا ہاتھ بائیں ہاتھ کے اوپر پھیرنے کا حکم ہے, نہ بائیں ہاتھ دائیں ہاتھ پہ حکم ہے, نہ پورے بدن پہ پھونکنے کا حکم ہے. یہ سب خود اپنی اپنی وہ ہے اپج ہے, ذہن کی من مانی ہے. جی ذہنی اپج ہے اور اس کا شریعت میں کہیں سے کوئی اس کا تعلق نہیں ہے. جی اور تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. جی بس اگر کوئی مسئلہ نہیں ہے تو یہیں کے اوپر آج اس درس کو ختم کرتے ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ پارے الہ ہم سب کو علم اور عمل کے زیور سے آراستہ فرما اور اس چھوٹی سی کوشش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. مولا امام زمانہ علیہ السلام کو ہم سب سے راضی اور خوشنود فرما. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد کی تلاوت فرما کر اس درس میں جو حضرات موجود ہیں ان کے مرحومین اور وہ سارے مومنین کے جو آج ہمارے درمیان میں نہیں ہیں ان کی ارواح کو بخش دے. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين